हॅलो एव्हरीवन, मी धीरज बापना मनपूर्वक स्वागत करतो आपल्या सर्वांचा या 12th एचएससी रिव्हिजन सिरीजमध्ये. द सोल मोटिव्ह बिहाइंड दिस सिरीज इज टू हेल्प यंग अँड ब्रेव्ह हार्टेड अस्पायरंट्स लाईक यू टू एस इन युअर अपकमिंग बोर्ड एक्झामिनेशन्स. दस अ स्मॉल अटेम्प्ट फ्रॉम माय साईड टू बूस्ट युअर प्रिपरेशन्स. तो रिव्हिजन सिरीज में होगा क्या और फॉर हुम इज दिस सिरीज बेनिफिशियल? सो स्टूडेंट्स, दोज आर नॉट एबल टू फोकस इन योर स्टडीज या फिर जिनको ऑलरेडी पढ़ के हो चुका है बट नीड अ क्विक ब्रश अप टू देयर कॉन्सेप्ट्स, दिस सीरीज इज फॉर यू. एग्जाम से पहले अगर आप ये वीडियोज देखते हो देन आई एम श्योर यू विल बी एबल टू मेमोराइज थिंग्स क्विकली. या फॉर एनी रीजन अगर आपका अब तक पढ़ के नहीं हुआ है और यू आर नॉट फीलिंग कॉन्फिडेंट अबाउट, देन नथिंग टू वरी अबाउट एज सच. ट्रस्ट मी, अगर आप ये वीडियोज देखते हो एंड उसके बाद यू रेफर योर टेक्स्ट बुक, देन आपकी लर्निंग एक्स्ट्राऑर्डिनरीली एफिशिएंट हो जाएगी. द मटेरियल टू बी रेफर्ड वुड बी महाराष्ट्र स्टेट गवर्नमेंट टेक्स्ट बुक. हाउएवर, यू कैन रेफर योर ओन मटेरियल प्रोवाइडेड इट अलाइंस विद द महाराष्ट्र स्टेट टेक्स्ट बुक कंसिडरिंग द रिड्यूस्ड पोर्शन एज पर गवर्नमेंट नोटिफिकेशन. सो आज के सेशन में होगा क्या? सो वी विल डू कॉमेडी. स्टैंड अप एंड अप है क्या? अरे नो फ्रेंड्स, दैट इज नॉट माई डोमेन. पर क्या आपको पता है दिस कॉमेडी CO दैट इज कॉन्सेप्ट्स, ME दैट इज मीनिंग एंड DE दैट इज डेफिनेशंस विल हेल्प यू टू स्कोर एटलीस्ट 19 मार्क्स इन योर इकोनॉमिक्स पेपर. फॉर दिस रीजन आई वॉन्ट यू टू अंडरस्टैंड द सिग्निफिकेंस ऑफ कॉमेडी इन इकोनॉमिक्स. अगर आप पेपर पैटर्न देखते हो देन देर आर 16 मार्क्स के ऑब्जेक्टिव्स एंड 64 मार्क्स की थियरी एंड इन ऑल देर आर 19 क्वेश्चंस टू बी अटेम्प्टेड इन योर थियरी वाला सेक्शन. सो हर एक क्वेश्चन में वी हैव टू राइट द मीनिंग और द कॉन्सेप्ट्स और वी हैव टू डिफाइन द टर्म्स विच विल फेच एटलीस्ट 1 मार्क इन ईच ऑफ द क्वेश्चन. एंड दैट इज अ बिग डील बिकॉज 16 मार्क्स ऑब्जेक्टिव्स के एंड 19 वाले कॉमेडी टुगेदर मेक्स 35 विच इज ऑलमोस्ट 44%. इट सेड इट्स नॉट ओनली हार्ड वर्क ऑलवेज दैट टेक यू टू द टॉप, वी हैव टू वर्क स्मार्टली टू. Because of these strategies, I was able to score 90 in my board economics. And you can do it too. I bet you will find no video on internet or source that emphasizes this. And that is the reason I felt the need to make you all understand the importance of studying strategically and bring in such unique videos. Benefit the most of it. Smartly padho aur score maximum best possible marks. I hope my insights are helpful and my best of wishes are with you. The comedy is multi-beneficial, that is, it will help you to write rich and quality papers. Dusra, aapka paper alag se dikh ke aayega and it will impress the examiner, which will ultimately help you to score the maximum. This is the only difference between a topper's paper and a normal average paper. 50 to 64 score karna aasan hai, but if you want to go beyond 64, then this video is for you. We will quickly recap all the important definitions in economics in this particular video. This being a revisionary video, logics pe emphasize thoda kam hoga and learning pe zyada, though I have always impressed conceptual clarity. With this brief introduction and with Almighty's grace and parents' blessings, let's start the revision. I hope you guys are good both physically and mentally and be strong. I am with you. Let's start with microeconomics and macroeconomics, which are two main branches of modern economics. A Norwegian economist, Ragnar Frisch of Oslo University, in 1933 coined two words, micros and macros. These are the Greek words wherein micros means small or a millionth part and macros which means large. Microeconomics has been defined by Maurice Taub as microeconomics is in fact a microscopic study of the economy. Or Professor A.P. Lerner said, microeconomics consists of looking at the economy through a microscope, as it were to see how the millions of cells in the body of economy, the individuals or households as consumers and individuals or firms as producers, play their part in the working of the whole economic organism. अभी इतनी बड़ी definition याद कैसे रखे? So definition को सुनो दो तीन बार. खुद से पढ़ो एंड राइट इट ब्रेकिंग इन टू पार्ट्स. लाइक माइक्रो इकोनॉमिक्स कंसिस्ट ऑफ द इकोनॉमी थ्रू अ माइक्रोस्कोप कैन बी अ वन पार्ट, मिलियंस ऑफ सेल्स इन द बॉडी कैन बी अ सेकंड, एंड इंडिविजुअल्स और हाउस होल्ड एज कंज्यूमर्स और इंडिविजुअल्स और फर्म्स एज प्रोड्यूसर्स कैन बी थर्ड पार्ट, एंड वर्किंग ऑफ द होल इकोनॉमी कैन बी फोर्थ पार्ट. इतने डिफिकल्ट नहीं है, दो तीन बार सुन के पढ़ के आप लिखोगे
तो याद हो जाएगी। नेक्स्ट इज मैक्रो इकोनॉमिक्स। जेल हैंसन डिफाइंड मैक्रो इकोनॉमिक्स इज दैट ब्रांच ऑफ इकोनॉमिक्स विच कंसिडर्स द रिलेशनशिप बिटवीन लार्ज एग्रीगेट्स सच एज वॉल्यूम ऑफ एम्प्लॉयमेंट टोटल अमाउंट ऑफ सेविंग्स इन्वेस्टमेंट नेशनल इनकम। माइक्रो इकोनॉमिक्स इज दैट ब्रांच ऑफ इकोनॉमिक्स विच कंसिडर्स द रिलेशनशिप बिटवीन लार्ज एग्रीगेट्स सच एज वॉल्यूम ऑफ एम्प्लॉयमेंट टोटल अमाउंट ऑफ सेविंग्स इन्वेस्टमेंट नेशनल इनकम। एंड प्रोफेसर कार्ल शापिरो सेड मैक्रो इकोनॉमिक्स डील्स विद द फंक्शनिंग ऑफ द इकोनॉमी एज अ होल। सो दीज वर द डेफिनेशन ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स एंड माइक्रो इकोनॉमिक्स। आगे आते हैं डेफिनेशन ऑफ डिमांड पे। डिमांड वॉज डिफाइंड बाय बेनहैम। सो हाउ टू रिमेंबर बेनहैम डिमांड। बेनहैम डिमांड, डिमांड फॉर एनीथिंग एट अ गिवन प्राइस इज द अमाउंट ऑफ इट विच विल बी बॉट पर यूनिट ऑफ टाइम एट दैट प्राइस। सो इट हैज टू फीचर्स, इट इज अ रिलेटिव कंसेप्ट एंड सेकेंड इट इज एसेंशियली एक्सप्रेस्ड विद रेफरेंस टू टाइम एंड प्लेस। डिमांड बेनहैम। नेक्स्ट इज इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। इलास्टिसिटी होता क्या? इट इंडिकेट्स रिस्पॉन्सिवनेस ऑफ वन वेरिएबल टू अ चेंज इन अदर वेरिएबल। एक वेरिएबल कैसे रिस्पॉन्ड करेगा जब दूसरा वेरिएबल बदलेगा? सो नेचुरली इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड रेफर्स टू अ चेंज इन द क्वांटिटी डिमांडेड टू अ चेंज इन द प्राइस ऑफ एनी अदर फैक्टर। अकॉर्डिंग टू प्रोफेसर मार्शल इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इज ग्रेट और स्मॉल अकॉर्डिंग टू द अमाउंट ऑफ डिमांडेड विच राइजेस मच और लिटिल फॉर अ गिवन फॉल इन प्राइस एंड क्वांटिटी डिमांडेड फॉल्स मच और लिटिल फॉर अ गिवन राइज इन प्राइस। डेफिनेशन ऑफ सप्लाई। तो अकॉर्डिंग टू पॉल सैम्युएलसन सप्लाई रेफर्स टू द रिलेशन बिटवीन मार्केट प्राइसेस एंड द अमाउंट ऑफ गुड्स दैट प्रोड्यूसर्स आर विलिंग टू सप्लाई। सो ए रिलेशन बिटवीन मार्केट प्राइसेस एंड अमाउंट ऑफ गुड्स दैट प्रोड्यूसर्स आर विलिंग टू सप्लाई। सप्लाई रेफर्स टू द क्वांटिटी ऑफ अ कमोडिटी दैट अ सेलर इज विलिंग एंड एबल टू ऑफर फॉर सेल एट अ गिवन प्राइस। दोनों होना चाहिए, विलिंगनेस भी होना चाहिए और एबिलिटी टू ऑफर भी होना चाहिए। नेक्स्ट इज द डेफिनेशन ऑफ मार्केट। Augustine Carnot said, economists understand the term market not any particular place in which things are bought or sold, but the whole of any region in which buyers and sellers are in such a close contact with one another that the prices of the same goods tend to equality easily and quickly. Augustine Carnot defined market. Thus, market is a network of dealings between potential buyers and potential sellers. Perfect competition. Perfect competition is an ideal and imaginary concept of market rather than an actual market. Mrs. John Robinson said, perfect competition prevails when the demand for the output of each producer is perfectly elastic. Perfectly competitive is one in which number of buyers and sellers is very large. Buyers and sellers are engaged in a homogeneous product without any restrictions aur dono ko perfect knowledge hota hai about the market conditions. So Mrs. John Robinson defined perfect competition. Next is monopoly. The words mono and poly have been derived from the Greek word. Mono means single and poly which means seller. So monopoly is a market in which there is only one seller who controls the entire market supply for a product which has no close substitute. E.H. Chamberlain defined monopoly refers to a single firm which has control over the supply of a product which has no close substitute. Next is oligopoly. Same. The words have been derived from the Greek word oligo and the poly. Oligo which means few and poly which means seller. So it is that market where there are few firms, that is sellers in the market producing either a homogeneous product or a differentiated product. For example, service providers or cement companies. Next is monopolistic competition. Professor E. H. Chamberlain coined this concept in his book Theory of Monopolistic Competition, which was published in 1933. Monopolistic competition is very realistic in nature. Ispe dono ke features hai, perfect competition ke bhi and some features of monopoly. According to Chamberlain, monopolistic competition refers to a competition among a large number of sellers producing close but not perfect substitutes. Next is index numbers. Croxton and Cowden. Index numbers are devices for measuring differences in the magnitude of a group of related variables. So a device which measures differences in the magnitude of a group of related variables is known as index numbers.
इंडेक्स नंबर्स कैन बी बायफर्केटेड फर्दर इनटू टू पार्ट्स, यूनिवेरिएट जिसमें सिंगल वेरिएबल होता है, लाइक इंडेक्स नंबर विच इज कंप्यूटेड फ्रॉम अ सिंगल वेरिएबल इज कॉल्ड अ यूनिवेरिएट, वेर एज इंडेक्स विच इज कंस्ट्रक्टेड फ्रॉम अ ग्रुप ऑफ वेरिएबल्स इज कॉल्ड कॉम्पोजिट इंडेक्स. नेशनल इनकम. गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इन ऑगस्ट 1949 अपॉइंटेड अ कमिटी, नेशनल इनकम कमिटी, जिसके चेयरमैन थे पी सी महालनोबिस एंड मेंबर्स एज वी के आर वी राव एंड टी आर गाडगिल. सो अकॉर्डिंग टू NIC, अ नेशनल एस्टिमेट मेजर्स द वॉल्यूम ऑफ कमोडिटीज एंड सर्विसेज टर्नड आउट ड्यूरिंग अ गिवन पीरियड काउंटेड विदाउट डुप्लीकेशन. प्रोफेसर ए सी पी गू एंड आयरविंग फिशर टू डिफाइन नेशनल इनकम. प्रोफेसर ए सी पी गू सेड, नेशनल डिविडेंड इज दैट पार्ट ऑफ ऑब्जेक्टिव इनकम ऑफ द कम्युनिटी, इंक्लूडिंग ऑफ कोर्स इनकम डिराइव्ड फ्रॉम अब्रॉड विच कैन बी मेजर्ड इन मनी. और प्रोफेसर आयरविंग फिशर, नेशनल डिविडेंड और इनकम कंसिस्ट सोलली ऑफ सर्विसेज एज रिसीव बाय अल्टीमेट कंज्यूमर्स वेदर फ्रॉम देयर मटेरियल और फ्रॉम देयर ह्यूमन एनवायरमेंट्स. नेक्स्ट इज पब्लिक फाइनेंस. द कंसेप्ट ऑफ पब्लिक फाइनेंस इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ टू वर्ड्स, वन इज पब्लिक एंड द सेकेंड इज फाइनेंस. सो पब्लिक इज द गवर्नमेंट और फाइनेंस सिंपली मीन्स इनकम एंड एक्सपेंडिचर. सो पब्लिक फाइनेंस इज नथिंग बट अ स्टडी ऑफ प्रिंसिपल्स ऑफ इनकम एंड एक्सपेंडिचर ऑफ द गवर्नमेंट एट सेंट्रल, स्टेट एंड लोकल लेवल्स. प्रोफेसर फिंडले शीरस डिफाइंड पब्लिक फाइनेंस इज द स्टडी ऑफ प्रिंसिपल्स अंडरलाइंग द स्पेंडिंग एंड रेजिंग ऑफ फंड्स बाय पब्लिक अथॉरिटीज. नेक्स्ट इज बजट. द बजट इज the word is derived from the French word pocket. इसका spelling the answer देखना, which means a bag or a wallet containing the financial proposals. These financial proposals are in the form of government expenditure and revenue. A budget is not used in the Constitution of India. Here in India, we refer it as annual financial statements of the government. Next is financial market. फिनेंशियल मार्केट्स रेफर टू अ मार्केट वेर सेल एंड परचेज ऑफ फिनेंशियल असेट्स. सो जिधर ट्रेडिंग इज ऑफ फिनेंशियल असेट्स दैट मार्केट इज कॉल्ड फिनेंशियल मार्केट, सच एज बॉन्ड्स, स्टॉक, डेरिवेटिव्स, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, फॉरेन करेंसी एक्सेट्रा. फिनेंशियल मार्केट्स ऑपरेट थ्रू बैंक, NBFC, ब्रोकर्स, म्यूचुअल फंड, डिस्काउंट हाउसेस एक्सेट्रा, विच कैन बी फर्दर क्लासिफाइड इंटू टू मार्केट्स, एक मनी मार्केट और दूसरा कैपिटल मार्केट. मनी मार्केट इज अ शॉर्ट टर्म मार्केट और कैपिटल मार्केट में इट इज अ लॉन्ग टर्म. नेक्स्ट इज सेंट्रल बैंक. डॉक्टर MH कॉक, सेंट्रल बैंक इज वन विच कॉन्स्टिट्यूट्स द एपेक्स ऑफ द मॉनिटरी एंड बैंकिंग स्ट्रक्चर ऑफ द कंट्री. एंड प्रोफेसर WA शॉ. सो प्रोफेसर WA शॉ, सेंट्रल बैंक इज अ बैंक विच कंट्रोल्स क्रेडिट. नेक्स्ट आर द डेफिनेशंस ऑफ कमर्शियल बैंक. So according to Banking Regulation Act 1949, banking means the accepting for the purpose of lending or investment the deposits of money from the public, repayable on demand or otherwise, and withdrawable by check, DD, order or otherwise. So Banking Regulation Act ke hisab se banking means accepting for the purpose of lending or investment of deposits of money from the public, repayable on demand or otherwise, and withdrawable by check, demand draft, order or otherwise. Professor Kane Cross defined, a bank is a financial intermediary, a dealer in loans and debts. Next is meaning of internal trade. So buying and selling of goods, trading within the national boundaries is internal trade. Internal trade ko domestic trade bhi kaha jata hai aur home trade bhi. Important for objective. Next is foreign trade. So foreign trade is a trade between different countries of the world. It is also called as international trade or external trade. Wasserman, Hultman defined foreign trade. International trade consists of transaction between residents of different countries. Next is balance of trade. So balance of trade, simple concept ekdam. It is the difference between what the value of country's exports and imports for a given period. So balance of trade is also called as international trade balance. Both is also called as international trade balance. According to Bentham, yaad rakhna yahan pe Bentham hai and demand mein it was Benham. So balance of trade is defined by Bentham as balance of trade of a country is the relation over a period between the values of her exports and imports of physical goods. And according to Samuelson, if export value is greater than import value, it is called trade surplus. And if import value is greater than its export, then it is trade deficit. Okay,
आई होप दिस वीडियो वॉज हेल्पफुल. कीप रिवाइजिंग, सुनते रहो, पढ़ते रहो और लिखते रहो. अपोलोजीज अगर डायरेक्टली या इनडायरेक्टली किसी को कुछ बोलने में आया हो. इसके साथ साथ प्लीज डू शेयर योर फीडबैक. पसंद आया तो लाइक करो या तो डिसलाइक करो, बट प्लीज डू आइदर ऑफ दिस टू. एनी डाउट्स और सजेशंस लाइक हाउ डू यू वॉन्ट मी टू कवर मोर थिंग्स आर मोस्ट वेलकम, विच विल हेल्प टू कस्टमाइज अकॉर्डिंग टू योर रिक्वायरमेंट्स. थैंक यू वेरी मच फॉर ट्यूनिंग विथ मी. ऑल द वेरी बेस्ट. माई प्रेयर्स आर ऑलवेज विथ यू. अपना और सबका ध्यान रखो. स्पेशल थैंक्स टू माई पेरेंट्स एंड गुरु फॉर कॉन्स्टेंटली शेयरिंग ब्लेसिंग्स ऑन मी. माई सिस्टर, फैमिली एंड फ्रेंड्स, माई कॉन्स्टेंट सपोर्ट्स, एंड समीर सर एंड राजश्री नाइक एंड इकोनॉमिस्ट हु टॉट मी इकोनॉमिक्स. दिस इज धीरज वापना, योर विल विशर, साइनिंग ऑफ.